हैं? कितने आदमी काम कर रहे हो तुम? 3 बंदे। कौन है ठेकेदार? तुम्हें पता नहीं यहाँ पे लॉकडाउन लगा हुआ है, तुम इतनी लेबर काम कर रहे हो यहाँ पे अंदर बंद करके? ये ठेकेदार है ना, 2 ही बंदे हैं। ये आप देख रहे हो A-12 सरस्वती विहार थाने के बराबर में ये सारी लेबर काम कर रही है। सबके ऊपर केस दर्ज होगा। मैं अभी कंप्लेंट कर रहा हूँ तुम्हारी। सारे अंदर जाओगे तुम। और देख लो तुम, इतनी मिट्टी उड़ रही है, सारी लेबर बंद है, सब काम बंद है और तुम लगे हुए हो। A-12 में आप देख रहे हो इस तरह काम कर रहे हैं। तेरा क्या नाम है? हैं? तेज बोल। बबलू। और ठेकेदार का नाम मौसिम। और तुम दिन रात लगे रहते हो, तुम्हें पता है जब यहाँ काम नहीं कर सकते फिर क्यों कर रहे हो तुम काम? क्यों कर रहे हो काम? काम बंद है सारे। अपने ठेकेदार को बोल दो, नहीं तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा आज। कल भी तुम्हारे टेम्पू जा रहे थे यहाँ से ईंट भर भर के। बोल दे उसको, तोड़ने लग रहा, बंद करेगा काम।